ये देखो कितना खूबसूरत एक बटरफ्लाई है यार। ये देखो व्यू आप लोग, ये देखो व्यू, माशाल्लाह। और कितने अच्छे से पोज देकर बैठी हुई है ये, उड़ने का नाम ही नहीं ले रही है यार। कितना खूबसूरत क्रिएचर है, लव्ड इट। उड़ना नहीं, उड़ना नहीं, उड़ना नहीं, रुक जा। हाँ, तितली उड़ी, बस पे चढ़ी, सीट ना मिली। क्या था, ड्राइवर ने कहा आओ मेरे पास, तितली बोली चल हट बदमाश। वाह यार, ये देखिए, माशाल्लाह।